अल्लाह ने फरमाया कि डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं कि सुनता और देखता हूं। बेशक मैं ही अल्लाह हूं, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तो मेरी इबादत किया करो और मेरी याद के लिए नमाज पढ़ा करो। और सुन रखो कि अल्लाह की याद से ही दिल आराम पाती है। तो तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूंगा। और मेरा एहसान मानते रहना और मेरी नाशुक्री ना करना।